हर्ट्स भी आ रही है हर्ट्स भी लग रही है बुराइयां भी सामने आ रही हैं नहीं वो जो चार चीजें थी ना एक तो हो गया प्यास नंगे हाँ खूब बुराइयां छुपा रहे हैं गलत काम कर रहा है खूब छुपा रहे हैं कपड़े पहने चले जा रहे हैं खूब लिबाजा उड़ा हुआ है तो अब ये जो अल्लाह कह रहा है किया कि उन्होंने क्या जन्नत के उन दोनों ने अपने ऊपर जन्नत के पत्तों से टाटना शुरू कर दिया अब देखिए जन्नत तो मैंने डिस्क्राइब कर रहा हूं मिसली बयान देखिए कुरान मजीद में जन्नत बाग को मिस्ली तौर पे कहा और मिसाल के तौर पे खुद एक्सप्लेन किया अल्लाह ने कि इस पे ऐसी ऐसी कंडीशन में आप ये कंडीशन होगी मेंटल कंडीशन आपकी ये होगी तो मिस्ली के तौर पे ही मैं बयान करूंगा वो पत्ता क्या होगा जिससे आपने अपने ऊपर टाटना शुरू कर दिया पत्ता फिजिकल तो पत्ता तो नहीं हो सकता लेकिन बाघ का तो बाघ जैसे बाघ को हम पढ़ रहे हैं बाघ तो जन्नत ले रहे हैं लेकिन जब हम मे, मे, उसकी साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट समझ रहे थे तो हमें यह समझ में आया था कि वो हम भूखे नहीं रहेंगे ये ये नहीं नहीं होगा है ना नंगे महसूस तो ये जो कंडीशन थी जब हमारे सामने आई तो हम किससे अपने को टाक रहे हैं पत्ते से उस बाग के जन्नत के पत्ते से तो कवर कवरअप किस चीज को कर रहे हैं कि ये चार चीजें जो अल्लाह ने कहा था ऐसा नहीं होगा वो होने लगा उसी से पैचअप कर रहे हैं अपने आप को उसी जन्नत की बात से ही पैच पैचअप उस पत्ते को कि उस जन्नत में ये कह नहीं है वो अल्लाह का शुक्र अल्लाह का करम है, ये चीज़ है।, है भाई ये चीज है यानी ख्वाहिश है बेसिकली भूखे हैं लेकिन कहना नहीं नहीं पेट भरा हुआ है हर चीज जो आपके वहाँ अंदर जो चीजें जो तो भूख लगेगी क्योंकि आप वहां से बाहर आ गए अब तो नॉलेज भी चाहते हैं आप और आप, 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 आप पावर भी चाहते हैं लेकिन अगर नहीं करते तो आपने उसको टाक लेंगे तो जन्नत के जन्नत में तो क्योंकि आपको कुछ जरूरत नहीं इन चीजों की तो फीलिंग्स भी हट हो रही हैं आपने तो इसी से कवर अप करना चाह रहा है आदमी उसी पत्ते से उसी जन्नत से तो ये एक मिचली तौर पर बयान है यहां पर वो तो फिर आगे लिखा उन उन दोनों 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 के रब ने उन दोनों से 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 नदा दी क्या क्या मैंने तुम तुम को इस पास जाने रोका था और क्या तुम से नहीं कहा था कि बेशक शतान तुम दोनों के लिए खुला दुश्मन है तो गलती हो गई साहब दुश्मन अल्लाह ने कहा था जिसके बावजूद के, के साथ बाहर आ रहे सूरह सबा थर्टी फोर उसकी और तीक इब्लीस ने अपना गुमान उनके ऊपर सच कर दिखाया बस मोमिनों की एक फरीक के अलावा उसकी तिबाकी। की तो इसके मायने ये हुआ कि उसका गुमान जो था इब्लीस का ये पूरा जो हम पढ़ते आ रहे हैं उसका यह क्या था गुमान कंजेक्चर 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 सारा के साथ फरिश्ते बन जाओगे और जनाब तुम हमेशा की जिंदगी मिलेगी तुम्हें सब कहता उसका गुमान ये रियलिटी नहीं थी हकीकत नहीं थी बाग में जो हमें बोल रहा था कि तुम हमेशा जिंदगी रहेगी मिलेगी तुम्हें फरिश्ते बन जाओगे और ऐसी बादशाह दूंगा जो कभी खत्म नहीं होगी ये जो बातें वो कह रहा था ये सब गुमान था और उसने सच कर दिखाया लोग सच समझ बैठे सच धनीक लिखा है ना सदका सच्चा कर दिखाया उसने लोगों को और, और लोग उस चंद मोमिन सिवाय चंद मोमिन लोगों के बाकी सब गलत कर बैठे आगे देखिए उसमें यह लिखा है तोहर ट्वेंटी एक सौ पंद्रह कबल फनसिया वलम नजीद लहू आजमा और तहकीक हमने पहले ही से आदम से लिया था, फिर वो उसे भूल गया और हमने उस में, उस, उस में अज़म नहीं पाया वही आदमी ही का पढ़ना जिक्र, सिंपल बात है कि अल्लाह नेहद लिया था कि तुम इस तरह के करीब मत जाना ऐल लिया था ना मत जाना अगर तुम जाओगे तो जालिमों में सो जाओगे तो यहाँ वो यहां बता ला दा ला दा ला वो भूल गया और वह फोम नहीं रह सका उस बात पर जबकि शैतान जो है अल्लाह ने कहा था शैतान तुम्हें यह बुरा बुरा दरख जो है इसके दरख के करीब जाओ तो जालिम हो जाओ दरख्त मिसली तो अब उसकी बात होगी शैतान जो बोलेगा उसकी मत सुनना वो सुन ली उन्होंने हमारे माशरे में ये समझा जाता है कि शैतान का जो वो है बस सिर्फ इंसान पे है रसूल और नबी को नहीं गुमराह कर यानी रसूल नबी को वो गलती नहीं करा सकता हालांकि ऐसा नहीं है सिर्फ आद अल्लाह ताला एक ऐसी ज़ात है जो कभी गलत गलत नहीं करते कोई भी बात बात समझ रहे हैं तो रसूल और नबी का भी कुरान मजिए मुख्तफ़ जगहों पर ऐसा जिक्र है कि जैसे उनसे भी भूल होती है उनसे भी गलतियाँ हो जाती हैं लेकिन वो ऐसी नहीं होती कि जिससे कि बहुत बड़ा क्राइम जैसे हम सब गलतियाँ गर्ज बैठते हैं तो इसी कॉन्टेक्स में मैंने ये रखी आए जिसको समझाने के लिए जब मैं पढ़ूंगा कि अयूब कुरान एक अयूब का जिक्र है कि उसको उन, उस, उनको ने मस्क कर दिया था छू लिया था यानी किसी कोई चीज हर्ट करी वो हम देखते हैं किस तरह और फिर हमें ये भी देखना पड़ेगा कि उन्होंने उनके उन्हों साथ क्यों क्या हर्टनेस हुई और उन्होंने उस हर्टनेस से उस तकलीफ से कैसे वो निकले और तो हमारे लिए उसके लिए क्या गाइडेंस है हमको भी उनकी इतबा के अंदर क्योंकि हमारे साथ तो ज्यादातर शैतान ने ज्यादा ही हमें नुकसान पहुंचा देना है उनके साथ जब ये हो सकता है और उस प्रोसेस से गुजर सकते हैं यू वैल इस्लाम तो हमारे साथ भी होगा तो हमको उसकी उनकी डिस्कशन इस, इस से जो मैं पढ़ूंगा उससे हमारी क्या गाइडेंस बनेगी और किस तरह हमें निकलना होगा सूरह सौत थर्टी एट फोर्टी वन और फोर्टी फोर वना रोबा अन्य मसन शोनु बी नुसब व आदाब उर्ज उर् रिजलिक हादा मुक्त असलम बारदूम व शराब ووَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا وَذِكْرَىٰ لِأُولِي الْأَلْبَابِ In 43 or 44 وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا وَذِكْرَىٰ لِأُولِي الْأَلْبَابِ وَخُذْ بِيَدِكَ بي ضِغْصًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ إِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ अच्छा इसकी जो पहली आयत है उसमें अल्लाह कहते हैं हमारे मैं पहले तर्जुमा पूरा पढ़ दूँ और हमारे बंदे अयूब को याद कर जब उसने अपने रब को नदा दी बेशक शैतान ने मुझे हिस्से के साथ और अजाब से मस कर दिया अपनी मर्दानी मर्दानगी पाँव के साथ दौड़ ये नहाने की ठंडी जगह है और मशरूब है और हमने उसको इसके अहल अता किए और उनके साथ उनकी मिसिल भी अदा किए ये हमारे पास से रहमत और साहिब साहिबान दानिश के लिए नसीहत है और अपने हाथ से वहम और हवा को पकड़ बस उसके साथ जब लगा और झूठा हल्फ न उठा बस बेशक हमने उसे सब्र करने वाला बेहतरीन नौकर पाया बेशक वो नुमाइंदगी करने वाला था अच्छा अब मैं पहली आयत और जो इसकी जो इकतालीसवीं आयत और फोर्टी फोर आए थे इस दो को पहले पढ़ेंगे और एनालाइज इसका एनालिसिस करेंगे फिर बीच में पढ़ेंगे फिर समझ में आएगा आप यहाँ पहले तो ये लिखा है ना कि और जिक्र करो या और हमारे बंदे अयूब को याद करो जब उसने अपने रब को नदा दी यानी अयूब ने अपने रब को पुकारा नदा दी कि ए मेरे रब बेशक मुझे छू लिया शैतान ने अन्य मसन या शैतान बेशक मुझे छू लिया टच कर दिया शैतान ने अजाब के साथ और हिस्से के साथ पोर्शन के साथ कोई हिस्से से उन्होंने छू लिया शैतान ने उन्हें टच कर दिया यानी शैतान ने उनको मस्त कर दिया कुछ हिस्सा और अजाब पनिशमेंट भी दी दि, अजाब दिया पनिशमेंट किसको इसको अलैहिस्सलाम को अब टच करने का मकसद यह कि उन्होंने कोई ऐसा काम हमें यह नहीं बताया क्या चीज ये नहीं है इसमें किताब में क्या पनिशमेंट हुई और क्या टच हुआ ये कह सकते हैं कि किसी भी जैसे जख्म लगता है ना किसी को टच साइकोलॉजिकल जख्म है ज्यादा हो जाता है नॉट मायूस यू इन इंग्रीटिंग जख्म तो लगते रहेंगे तो इसने शैतान ने उनको टच किया यानी छुआ और पनिशमेंट भी दी एक हिस्से से तो वो क्या चीज़ है वो क्योंकि आगे जाके वो एक्सप्लेन होती है थोड़ी सी जो मैं आते लेके ले फिर वापस आ जाएंगे फिर उसको वो आगे क्या लिखा हुआ है उसमें नीचे आ, इस वाली आदत में वो छोटा सा है वह खुद भी यदि का विकसन ये जो लफ्ज है सन। सन मायने होते हैं वहम या केमेरा इंग्लिश में केमेरा और या हवा कैमेरा कैमेरा और उर्दू में हवा आदम वाली हवा हुआ नहीं हवा बहु वहम अब ये लफ्ज लफ्ज के तर्जुमे हैं इस इस लफ्ज के अब होता क्या है ये क्या चीज है, है अरबी इंग्लिश में डिक्शनरी में आप देखें वो कहते हैं कि जैसे कि एक शेर का मुंह शेर का मुंह आ गया आपके जहन में जिसम गोट का आ गया शेर का मुंह और गोट और दुम सांप की शेर का मुंह जिसम गोट का और दुम क्या बनी ऐसे जानवर देखा आपने ये बन गया हवा कैमरा अब ये समझिए आपकी और हमारी नफ्सियात में जब भी कोई जिंदगी में आपकी नफ्सियात में कोई प्रॉब्लम है तो हमने क्या किया हुआ है कि यानि, यानि पूरा शेर का एक मुंह ले लिया पूरी गोट में से उसका जिस्म ले लिया और सांप पीछे जोड़ दिया तो ये एक पूरा जानवर बन गया और हवा बन इसी तरह इंसान की साइकोलॉजी में नफ्सियात में कुछ प्रॉब्लम्स आती आती है मुख्तलिफ तो वो छोटे छोटे पोर्शन यहां पूरी पूरी बात को नहीं पकड़ता पूरी बात में से उसने एक छोटा सा पॉइंट ड्रॉ कर लिया फिर दूसरी जगह से कहीं और एक चीज ड्रॉ कर ली तीसरी जगह ड्रॉ करके आप अपने जहन में एक हवा बना लिया जब वो हवा बन जाता है पेन में रह रहा होता है खुद पेन में है और दूसरे को दूसरे को नजर नहीं आ रही पेन अब बाकायदा मुसीबत में जब आप उससे बात करें पूछे क्या मसला है तो वही टिट्स एंड बिट्स जो छोटे छोटे पोर्स को जोड़ रखा है उसने ना उसकी तय तक वो पहुंचा हुआ है ना इसकी तय का पहुंचा हुआ है ना उसका पूरा रिजल्ट नहीं है तो जगहों से मुख्तलि सिचुएशन को जोड़कर आपने एक हवा बनाया हुआ है कैमरा या वहम, वहम वहम है बस वो हकीकत नहीं है वो और उसके अंदर अपने आप को तकलीफ में रखा हुआ है बड़ा जबरदस्त ये कौन कर रहा है ये शैतान शैतान ने छू रखा है इस शख्स से अयुब इस्लाम को लिखा हुआ यहां पर तो हमने कितने बड़े बड़े कैमरा बनाए हुए आप तस्वर भी नहीं कर सकते तो ये बात समझ लें कि कैमेरा हर आदमी ने अपना बनाया हुआ है उसका तौर पर किसी से कोई ताल्लुक नहीं आपने खुद बनाया हुआ है और यह आदमी खुद ही तोड़ सकता है और वो तोड़ने का जिक्र हम पढ़ेंगे किस तरह पहले बात तो पहला प्रोसीजर यह साथ दौड़ ये नहाने की ठंडी जगह और मशरूब है अब जनाब उर्कुशलिख दो चीजें एक तो वॉक करें आप जो हमारे माशरे में डॉक्टर साइकोलॉजिस्ट साइकैट्रिस्ट कहते हैं हर डिप्रेशन हर पुरानी का बीमा वॉक करें आप एक तो सीधी वॉक हो गई लेकिन नफसाती हम पहलू साथ लेते चलेंगे जब आप भी रिज, करें, तो रिज्ल, जो अरबी करके मरदानी वजात तो मैसेंजर की एक मरदानी वजात भी है वो क्या है रबनाम मिनम आयाति का वो आयाति लावत करता है वह यू आलमताब इलिता किताब का विकमत हम से बात करता है वह युजकी हिम और तस्किया करता है तो जब हमको अपना पहले कैमरा आइडेंटिफाई करना पड़ेगा उस कैमरा के मुताबिक सिचुएशनली एक आयत जो उस कैमेरा को बिल्कुल नीचे डाल दे चार जो से घोड़ा शे, शे, शेर या दुम या जनाब हिसाब से जोड़ के जो एक जानवर बनाया हुआ है वो कैमरा जो बनाया हुआ है आप मुझे बताइए तो मैं बोलू ये तो शेर है इसकी तो यह आयत है और ये जो दुम है सांप इसकी आयत है और ये जो प्रॉब्लम है आपकी इसकी आयत है तीन चार आयतें आ गई है आपके सामने आप कहला ये तो बात सही अब तो खत्म लेकिन वो ईमान बनावट terse ना फिरा जाए तो आप अल्लाह कह रहे हैं इसको raise with your यानी अपनी मर्दानी वजात के साथ दौड़ यानी उस आयत को इतना रिपीट करें अपनी जात के अंदर ताकि आपका ईमान का हिस्सा बन जाए इतना याद करें इतना रिपीट करें ताकि वो बिकम्स ए पार्ट ऑफ योर बिलीफ व व लहू अहलू اهله ومثله معهم رحمه منا وذکر और हमने उसको जब उस तरह से मैस्कुल मैंने रेस किया तो उस उ, हमने उसको उसके अहल अता किए और उनके साथ उनकी मिसल भी अता की यानी उनको अल्लाह ताला ने नवाजा एक ग्रुप के साथ उनके अहल भी अता कर दिए यानी उनके साथ हुए और उसके साथ और लोग भी उसकी मिसल अता किए ये हमारे पास से रहमत और साहेब दानिश के लिए नसीहत है ये हमारे जो तदब्बर कर रहे हैं हुआ उससे हमें नसीहत मिल रही है लेकिन अब ये दूसरा एक्ट एक्ट आ रहा है और क्या कर एक तो था थारकु लिख और अपने हाथ से वहन हवा को पकड़ बस उसके साथ जब लगा दो और झूठा हल्पना उठाओ यानी आपके जहन में पहले तो हफ्वा आया आयतें आ गए, मैं मैनर आ गए अब आपने पकड़ा उसको पकड़ लिया आप कह अल्लाह ताला उसको ज़ाद जब लगाओ किससे आयत के साथ जो उससे रिलेटेड है और जूटा हल्फ मत उठाओ झूठा हल्फ ये होता है कि आपने वायदा अली अल्लाह के साथ कि मैं अब ये आयतें वजाहत हो गई हैं इन आयत के तहत मैं अब अल्लाह के साथ मुआदा करता हूं यह करती हूं और हरगिज गिज में आप इसको वापस नहीं जाने तो बात समझ में जब आ गई उस वक्त तो हल्फ उठा लिया आपने लेकिन बाद में जब शैतान ने वार किया तो फिर वापस वो आगे ऊपर तो अल्लाह मना कर रहा है झूठा हल्फ ना तो आप जब आप ये फैसला कर लें तो फिर आपके पास ये कोई चांस नहीं है कि आप उसको झूठा कर दे अंडर ओथ टू टेक प्रॉमिस झूठा नहीं होना चाहिए तो तभी तो वो कैमरा टूटेगा दोनों चीज याद रखे एक तो रेस करें विध मेस्ट मैनर जो आयात उससे रिलेटेड उसको ले प्लस झूठा हल्फ जब मदा कर रहे हैं तो इट शुड भी हंड्रेड परसेंट ट्रूथफुल झूठ ही बोल रहे वायदा के भाईदा, भाईदा साथ सही कर रहा हूं मैं झूठ कर देंगे कोई फायदा नहीं होगा तो वो यही लिख दिया वह खुद भी यदि का अपने हाथ से वहम हवा को पकड़ो बस उसके साथ जब लगाओ और झूठा हल्फना उठाओ बेशक हमने उसे सबर करने वाला बेथीन नौकर पाया बेशक वो नुमाइंदगी करने वाला था अभी हम आदम आदमी का हो गया पैगंबरों की बात चल रही है

सिवा जब भी उसने तमन्ना की शैतान ने उसकी तमन्नाओं में अलका किया बस अल्लाह मनसूख करता है जो शैतान अलका करता है फिर अल्लाह अपनी आयत को मोकम करता है और अल्लाह इन वाला हमत वाला है कि जब भी रसूल और नबी आया और जारी बात है अल्लाह का मेह पैगाम दे रहा है आयत का एसेंस वगैरह बयान कर रहा है या बता रहा है पैगम्बर तो अल्लाह कहता है कुरान मजीद में कि शैतान ने उसकी उमनीत में उसकी तमन्नाओं में उसकी जो विशफुल थिंकिंग होती है पैगंबर की भी उसमें वो डाल देता है अलका यानी कुछ ऐसी बात डाल देता है जैसे कि जैसे पार्ट ऑफ अल्लाह मैसेज है वो तो अल्लाह को तो अपना पैगाम को प्योर प्योर रखना है ना उसमें गलती तो है नहीं है कॉन्ट्रोडिक्शन नहीं है तो अल्लाह ताला क्या करता है उस जो अलका किया शैतान ने उसको कैंसिल कर दिया अलका जो किया शैतान ने जो डाला अल्लाह की बात में मैसेज में जो शैतान ने डाला उसको अल्लाह ताला कैंसिल कर देता है कैंसिल मनसूख कर देता है और अपनी आयत को महकम कर देता है <coughs> फिर अल्लाह ताला अपनी आयत को महकम करता है अल्लाह ताला इन वाला, वाला। उसको मालूम है उसकी आयत में उसकी आयत की क्या रूह और एसेंस है अब आप ये देखिए ये बात रसूल नबी के साथ लिखा है अल्लाह ने कि कोई भी वमा अरसल्ला अरसल्लामे कबली का मेरे रसूल वाला नबीन और हमारे से हाथल हमारे रसूल और नबी में से जो भी भेजा सिवाय जब उसकी उनकी उसकी तमन्ना की शैतान ने उसकी तमन्ना में अलका कर दिया नबी और रसूल जो थे वो तमन्ना कर रहे हैं उनकी तमन्ना में अलका कर दिया शैतान ने कुछ दलवा दी अपनी बात डाल दी फिर अल्लाह ने क्या किया क्योंकि अल्लाह तो रसूल नबी के साथ है और नबी रसूल अल्लाह के साथ तो उन्होंने अल्लाह ने कैंसिल किया जो अलका किया शैतान ने म, म, कैंसिल उर्दू में क्या मनसूख किया और जनाब अपनी बात को वो मोकम कर दिया अच्छा जी हाँ अब अब देखिए ये नबी और रसूल के साथ अब अबसरा नाम सिक्स उसकी एक सौ बारह नबी रसूल के साथ सिलसिला व कदली नबीन अदू व शयातीन अल्सी वजन यू बाबा जखरुफलकौल गुरू वलव शाह और अब का माफ आलू हूँ फदर हूँ और इसी तरह हमने जिन जिनों जिन व के शयातीन को हर नबी के लिए दुश्मन बनाया वो एक दूसरे की तरफ़ धोखा से कौले ज़री बना कर वही करते हैं और अगर तेरा रब चाहता तो वो इस वो इसको ना करते पर छोड़ दे उनको उनकी उनको और उसके जो वो इफ्रा करते अब पता चला कि नबी के, के इंसानों के जो शैतियाँ हैं इंसानों के साथ शातीन लगे हुए और जिनों में से जो शातीन लगे हुए हैं के साथ वो नबी के दुश्मन हैं नबी के और रसूल के दुश्मन कौन हैं इसी तरह हमने अल्लाह कह रहा है बना दिया हर नबी के जितने नबी आए उनके दुश्मन बना दे इंसानों के सातन को और इंसानों के सातिन को और जिनों के सातिन को दुश्मन बना दिया इंसान के सातन और जिनों के श्थीन जो हैं वो दुश्मन है नबी के और वो वही कर रहे हैं यू ही वो वही करते हैं बादबाद बाज़ एक दूसरे को वही कर रहे हैं जुखरुफ अलकौली गुरूरा जुगरबल कौल का मतलब क्या हुआ अकवाल जरी सोने के अकवाल बनाकर सोने के अकवाल को फिजिकल सोने के अकवाल नहीं बना रहा है, यानी उन अकवाल की नबी की अकवाल को इतनी अहमियत दे देना कि बिल्कुल आप समझे ये तो आपको मानना पड़ेगा आपको गोल्डन वर्ड ये कौन कर रहा है श्यान इंसानों के और जिन्हों के शातीन ये कर रहे हैं कि नबी की दुश्मनी में ऐसे अकवाल बना रहे हैं अकवाल जरी यानी कहते हैं जुखरूफ अलकौल गुरु धोखे से धोखे से ऐसी बात कह देते हैं कि हम समझते हैं नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फलाने नबी की बातें भाई इसमें भी कोई मसला है तो इसमें ज्यादा बोलना सही है जो कहा जा रहा है बस सुन लो आमन्ना सदा करना क्योंकि वो अकवाल जरिए हैं गोल्डन वर्ड्स हैं ये कौन कर रहे हैं वही कर रहे हैं ये शैतान देखिए मैं मैं असल में ये बताना जरूरी समझता हूँ कि हमारे माशरे में किस तरीके से मैं इंपॉर्टेंस बताना चाहूँगा किस तरीके से एक चीज़ को अहमियत दे दी जाती है माशरे में ताकि आप कुछ कह ना सकें और वो बाकायदा रिकॉर्ड बाकायदा हमारियाँ एक बहुत ही मुकद्दस जगह बना देती हैं जैसे हमारे माशरे में एक बाइबल जो है वो अल्लाह कलाम समझे जा रहा है और बाकायदा ही समझ रहे हैं कि इस किताब कुरान मजीद से पहले वो किताब आई थी बाइबल और वो मुकद्दस यानी उसका नाम है मुकद्दस किताब है मुकदस तफदीस मुकदस किताब है वो बाकायदा उसको अहमियत दी जा रही है तो वो कैसे हो होगा जैसे गोल्डन वर्ड्स यानी उसको आप ऐसा रद्दी वद्दी नहीं समझ सकते बाकायदा अहमियत है उस किताब की दुनिया में और उस किताब में जो कुछ बातें जो मैं पढ़ के सुनाऊंगा वो यह कहें क्यों पढ़ रहा है साहब भाई हम इसलिए पढ़ रहे हैं कि आपने उसको गोल्डन वर्ड समझा हुआ है, है बाइबल में लिखा हुआ है साहब वो भी तो अल्लाह का कलाम है अस्तगफुरुल्लाह क्यों अल्लाह का कलाम क्यों है वो इस तरह बाकायदा आदमी यकीन है देखिए आप ये सोचिए आप अल्लाह ताला कह सकते हैं ये बातें ब मुताबिक बाइबल यहूदी और ईसाइयों के अकायद फाइशा उरियानियत नबियों के साथ किस तरह बोलते हैं वो और उस देखिए यह है जेनेसिस नाइन उसकी ट्वेंटी वन वर्स गलती हो जाए तो मेरी उर्दू बड़ी ऐसी है और उसने उसको मैं उसकी मैं पी और उसे नशा आया और अपने डेरे पर बहराना हो गया ये पता किसकी बात हो रही है, दुण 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 है? एक पैगंबर है उनके बारे में कहा जा रहा है हाँ जो भी एक है पैगंबर है उन्होंने शराब पी और अपने डेरे पे नंगे पड़े रहे ये, ये ऐसा लग रहा है जैसे इससे ये ये बताया जा रहा है कि आप लोग भी कुछ इस तरह की हरकतें करें यह किसका कलाम है शैतान का अब आगे देखे नीचे लिखा हुआ है टू सेमय सिक्स टू ट्वेंटी फाइव दाऊद ने और रूिया जो है उसको मार डाला जो बाशीबे का शौर था यानी जो बाशीबा का जो शौर था उसको मार डाला क्योंकि उसको, उसको उसके उस पर दिल आ गया था उसका बड़े आराम से बात हो रही दाऊद पैगम्बर हैं उन उन्होंने देखा यार ये फलाने की बीवी बहुत अच्छी लग रही है तो इसको मार डालो उसको आगे जंग में पता नहीं काम मरवा दिया और फिर बीवी के साथ ताल्लुक कर लिया अच्छा देखिए और दाऊद ने लोग भेज कर बाशीबा को बुलवाया देखिए और उसके पास आई और उसने उससे सोबत कर ली कोई बात ही नहीं सोबत कर ली फिर वो अपने घर क्यों चली गई वो हमला हो गई सो उसने दाऊद के पास खबर पहुंची कि वह हमला हो टू साम्यूल एलेवन टू फोर फाइव अब ये मैं क्या क्यों पढ़ रहा हूँ ये अकवाल जरी बना रखा है आपने इसे यानी ये ये ऐसे मुकद्दस बना रखा है बिलुक दिल से और यहाँ सीने से लगा के घरों में रखा भाई ये क्रिश्चियन वर्ल्ड है लेकिन किसका वो बेहुरमती किसकी हो रही है दाऊद की तो दाऊद दाऊद्लाम की आपके लिए कोई अहमियत नहीं है क्या उनको अल्लाह कहता है जमीन पर मैंने खलीफा बनाया कुरान मजीद में लिखा हुआ है जमीन का खलीफा बाई नेम अगर निकालेंगे आप कुरान मजीद में तो सिर्फ दाऊद है जमीन के खलीफा उनके बारे में ऐसी बातें लिखी वैसे कोई बात ही नहीं है कि कह दो और उसको इसलिए अहमियत दे रहे हैं क्योंकि वो एक रिलीजियस बुक है और ये देखिए आगे अब मैं तो पढ़ पढ़ू लूद की अपनी बेटियों के साथ मुबारशरत अस्तफुल्ला ये लिखा हुआ है जेनेसिस नाइनटीन थर्टी, वन, थर्टी तब पैलोटी पहली वाली ने ने छोटी से कहा कि हमारा बाप बूढ़ा है और जमीन पर कोई मर्द नहीं, नहीं। जो दुनिया के दस्तूर के मुताबिक हमारे पास आए यानी लूत सलाम की बेटियां कह रही हैं ये इस्तफुल्ला कि कोई अब मर्द नहीं क्योंकि वो तो है सारे अब कोई मर्द इस काबिल नहीं कि हमारे पास आए तो ये बेचारे लूत असलाम अवेलेबल है आओ हम अपने आप लिखा हुआ है साहब मैं नहीं कह रहा है। ये आओ अपने आप, आम, आम अपने बाप को मैं शराब पिलाएं और उसके साथ हम आगोश हो ताकि अपने बाप से से हम आगोश हुई और उस दूत ने ना जाना कि वो कब लेटी और कब उठी और कब गई और दूसरे दिन अभी बात खत्म जेनिसोर थर्टी से और दूसरे दूसरे रोज यूं हुआ कि पेलोटी ने छोटी से कहा कि देख कर रात को मैं अपने बाप हमसे हम आगोश हुई और आज रात भी उसे मैं पिलाएंगे और तू भी जाकर उससे हम आगोश हो ताकि हम अपने बाप से नस्ल बाकी रखें सो उसने रात भी इन्होंने अपने बाप को मैं पिलाई और छोटी गई उसने हम आगोश हुई और उसकी लूत ने न जाना कि तब कब वो लेटी कब उठी और लूत दोनों बेटियों के अपने बाप से हमला हुआ और जो उससे नसल चलाई है उन्होंने पैगम्बर सारे वहाँ से आए अस्तफरला जित किस से आ रहे हैं अब ये देखिए यहूदियों ने ऐसे ये दूसरा लिखा है बेटे और बाप के हरमों के दरमियान मुबाशरत बेटे यानी बेटे कौन हो गए ये ए, किसके बेटे हैं साहब ये दाऊद रसाम सो इन्होंने महल की छत पर सोलोम अब सोलोम दाऊद का बेटा के लिए एक तंबू खड़ा कर दिया और अब सोलोम सब बनी सैल के सामने अपने बाप की हरमों के पास गया यानी बाप की जो वो हैं बीवियाँ उनके साथ ताल्लुकात कर रहे हैं सबके सामने बाबिल है ये कुरान पढ़ना है इस्तफ ये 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 क्या है इसको इंपॉर्टेंस दी गई और भाई बहन के दरमियान मुबाशत ये कौन है भाई बहन कैसे ताल्लुक करें लेकिन उसने अमनून जो है दाऊद का दूसरा बेटा ने अपनी बहन तमार की बात न मानी क्योंकि वो उसके जोर वार ताकतवर था उसने उसके साथ जबर किया उससे सोबत की सोबत की कोई बात नहीं हुई और कर लो बात ही नहीं है हर एक जगह मुताबिक इब्राहिम इस्लाम के बारे में लिखा है आप अपने पास लिख ले जरूर जेनेसिस ले, उसकी ट्वेंटी 20 ट्वेंटी 20 वो है बुक और इलेवन और ट्वेल्व अबराम ने कहा मेरा ख्याल था कि खुदा खौफ तो इस जगह हरगिज़ ना होगा और मुझे मेरी बीवी सबसे मेरी बीवी के सब बेसब से मार डालेंगे और फिर हकीकत वो मेरी बहन बहन भी है इब्राहिम ने अपनी बीवी को कह रही मेरी बहन है क्योंकि वो मेरी बाप की बेटी है और अगरचे मेरी माँ की बेटी नहीं यानी मेरे बाप ने दो शादी की थी दूसरी माँ से पैदा हुई है ये मेरी बीवी जो है अब सारा अगस्त अगर मेरी माँ की बेटी नहीं फिर वो मेरी बीवी हो गई अब मैं ये सब बातें बताने का मेरा सिर्फ मकसद ये है ऐसे बहुत डिटेल्स हैं उधर इधर आगे पीछे लिखा हुआ है पता नहीं कि हमारे माशरे में पैगम्बरों के हवाले से अल्लाह कह रहे नबी जो इतने भी है हर नबी का दुश्मन किसको बनाया छियातीन इंसानों के और जिनों के इन्होंने क्या किया ऐसी बातें कह दी नबियों के नाम लेके कि आप उसको नहीं नहीं कह सकते बताने का मकसद यह कि आपने उसको अकवाले जरी इतना गोल्डन ये शैतान कर रहा है कुरान मजीद में इस शैतान जो इंसानों का दुश्मन है इंसानों का और शैतान जो है और जिन्हों का जो शैतान है उन्होंने ऐसी बातें कह दी और वही कर दिया वही का मतलब होता है इंस्पिरेशन मुतासर कर दिया ताकि आप उसको ऐसा बिलीव कर रहे हैं देट इज अ पार्ट ऑफ योर बिलीफ ईमान है आपका बाकायदा और उसके लिए लड़ने मरने को तैयार है।, है दुश्मन इलाहाबाद वो वही करते हैं, कर हैं शैतान और वह गुरूरा और ऐसी धोखे से ऐसे अगवाल जरिए बात कह देते हैं कि आप आराम से सुन लेते हैं आमन्ना सदकना कहके क्योंकि आप कहते हैं नबी का मसला है रसूलों का मसला है हमें इसमें बोलने की जरूरत है यह तरीका है, जो है तो कहता, और अगर ना चाहता तो यह हर किस कर सकते थे फजर हूं छोड़ दो जो अफ्तरा करते अब हमारी तरफ आइए जरा तो अभी पैगंबरों के साथ दुश्मनी हो गई नबियों के साथ दुश्मनी हो गई और नबियों कैसे गुमराह करा और आदम को कैसे अब ये हम सब जो बेचारे गरीबी में है, सब गुमराह बैठे हुए हैं उनके लिए है अ शरा छब्बीस दो सौ इक्कीस से लेकर दो सौ चौबीस हल उनबीकुम अलमन तनजुलशैत तनजलकुल्लीफा के नसीम यम का दिबून व शौरा तबीबल क्या मैं तुम्हें खबर करूँ कि शैतान किस पर शैतिन किस पर नाजिल होते हैं वो झूठे गुनगार पर नाजिल होते हैं वो समात में अलका करते हैं और उनकी अक्सरी झूठी है और शैतान नाजिल होते हैं शायरों पर और अपने उकसाने वालों की तिवा करते हैं अब क्या हुआ यहां पर अल्लाह ताला बता रहा है कि इंसान जो हम सब हैं, कौन से इंसान पे ज्यादा शैतान का नाजिल हो जाता है फौरन किस पे शातीन शातीन नाजिल हो रहे हैं किस लोगों यानी बाकायदा झूठ बोलना एक रिवाज बना लिया झूठ हर बात पे झूठ वालेकुम कैसे हो क्या हाल चाल है का शुभ अल्हमद हालांकि भूखा मर रहा हूं तबियत बीमार खराब है अल्हमदुल्ला भाई बीमार हो तो कौ बीमार हूँ नहीं साहब क्या इसको क्या जरूरत बोल रहे हैं भाई आपने इतने आराम से झूठ बोल दिया गोन आया क्या नहीं घर में बैठो क्या बोलते नहीं है अब इसको हम झूठ थोड़ी समझ रहे हैं आप यकीन करें इतनी माइनर इतनी छोटी छोटी बातें हम बायदा समझ रहे हैं कोई बात ही नहीं है ये कोई झूठ थोड़ी है बिल्कुल झूठ है ये हाँ बात समझे झूठ है ये झूठ इसी तरह बड़े बोल रहे हैं ऐसे आराम आराम से आप तो क्यों वो शायती ना जुड़े हलोनबी कुी हम बताएं अल्लाह बताए मैं खबर दूं कि इस पे शैत ना जुड़े तनाजरकलीफा के नसीम झूठ झूठ जुट भी बोलता है और ये कौन है गुनागार भी है खाली झूठ नहीं गुनागार गुना भी कर रहा है और फिर उनकी समाज में अक्सरियत जो है वो झूठ अलका करते रहते हैं अब आगे आगे शायर और शौरा जो हैं यह तबावन और शायर जो हैं वो अपने उकसाने वालों की तिबा कर रहे हैं अब ये देखिए शायर हमारे यहां लिटरेचर के अंदर लिटरेचर उर्दू अंग्रेजी में है कहते हैं लिटरेचर को अदब, अदब। में